क्या आप जानते हैं कोयल एक ऐसा पक्षी है जिसकी आवाज हर कोई सुनना चाहता है, क्योंकि कोयल की आवाज बहुत मीठी होती है। दुनिया भर में कोयल की लगभग 140 प्रजातियां पाई गई हैं। वे अंटार्कटिका को छोड़कर सभी महाद्वीपों पर पाए जाते हैं। दुनिया की सबसे बड़ी कोयल चैनल बेल्ड कुकू की लंबाई 25 इंच और वजन 630 ग्राम है। कोयल का रहने का स्थान जंगल ही है और जंगलों में यह लगभग 6 साल जीती है। यह पक्षी झारखंड का राज्य पक्षी भी माना जाता है।